ये है एक वायरलेस मिनी कीबोर्ड। मैं इसको अनबॉक्स कर लेता हूँ, आपको ओपन करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेता हूँ। अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो ये आपको 500 से 600 का मिल जाएगा। ये रहा हमारा वायरलेस मिनी कीबोर्ड। इसका शेप बिल्कुल गेमिंग रिमोट कंट्रोल के जैसा है, आप देख सकते हैं बिल्कुल। इसे आप अपने लैपटॉप, कंप्यूटर या अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट कर सकते हैं और अच्छा खासा गेमिंग भी कर सकते हैं। और कीबोर्ड तो है ही है। यहाँ पे एक आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको टच पैड भी मिल जाता है। और इसको कनेक्ट करने के लिए यहाँ आपको पीछे 2 बैटरी लगानी पड़ेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे 2 बैटरी लगेगी। और यहीं पे आपको मिल जाता है USB कनेक्टर, जिसे आप अपने डिवाइस से कनेक्ट कर करके इस मिनी कीबोर्ड को ऑपरेट कर सकते हैं। स्मार्टफोन में कनेक्ट करने के लिए आपको OTG की ज़रूरत पड़ेगी।